गिरनारो बाय माइक का अनबॉक्सिंग देखते हैं क्या क्या इसमें होता है। देखिए ये है इसका पैकेट। इसमें क्या क्या मिलता है ये देखते हैं। ये इसका डिब्बा, ये इसका, इसमें थोड़ा कुछ दिया है, देखना पड़ेगा क्या है। ये आईफोन का जैक दिया है, इसमें लगा के आईफोन में पकड़ा जाता है। और ये है मोबाइल डाटा केबल, इसको चार्ज करने वाला, दो इसमें दिया है, देख सकते हैं। ये थोड़ा कुछ इसमें जानकारी दिया गया है। इसमें वारंटी दिया गया है, कितना साल का वारंटी दिया गया है इसमें गिरनारो का कंपनी की ओर से। ये कुछ इसमें डॉक्यूमेंट है सिखाने वाला, देख सकते हैं डॉक्यूमेंट है सिखाने वाला। इतना सारा दिया है इसमें। ये मैंने ये से ये गिरनारो का माइक। अब इसको टेस्ट करने वाले हैं, देखेंगे कैसा क्या होता है इसमें। थोड़ा वीडियो में बने रहिए, ये देखते हैं कैसा इसका क्वालिटी आता है। इसे ही वीडियो में बने रहिए, क्योंकि एक ही फ़ोन है, एक फ़ोन में लगा के चेक करना पड़ेगा। अभी क्या ये माइक है, इसमें चेक करते हैं कि वॉइस कैंसलेशन कैसा जाता है कैसा नहीं जाता है। अब इसको चेक करते हैं, वॉइस कैंसलेशन चालू करते हैं। वॉइस कैंसलेशन चालू हो गया है। ये सानेवाल स्टेशन है, बाजू में देख सकते हैं स्टेशन है सानेवाल वाला। वॉइस कैंसलेशन चालू हो गया है। अभी ये मेरे हाथ में माइक है, वीडियो में देख सकते हैं सानेवाल स्टेशन इधर ही बाजू में, पंजाब में पड़ता है।